लो जी मेरे भाई माशाल्लाह हरे बहुत मकोई शानदार मद्रासी जोड़ा बोला है। किसी भी हजरात को जोड़ ये देखो जोड़ा पहले आप। चाहिए बहुत तो बेहतरीन हमें क्वालिटी में कमेंट हरा मकोई करके का भाई नंबर लगा दे लगा है दें। जोड़ है। और बिल्कुल छोटे से हैं कि टक से बिल्कुल हथेली जितने भाई, बिल्कुल हथेली जितने जरा जरा सी साइज़ के कबूतर है माशाल्लाह से। देख लो हरे मकोई भाई, जोड़ का जोड़ मकोयों का है। और रिंग दोनों की आंखों में रिंग है भाई। ये देखो नर की आंख में भी और ये मादिन की आंख में भी। और छोटे छोटे हैं हथेली जितने भाई। अभी दिखाता हूँ जोड़े की बैठक। लो जी मेरे भाई कर लो शौक, हरे मकोई जोड़ेगा भाई। सेम जोड़ लगा हुआ है बिल्कुल जरा जरा से हथेली जितने भाई। और लगा लगा है जोड़ा माशाल्लाह से। अंडे बच्चों की पूरी गारंटी के साथ, हर तरीके से गारंटी है भाई जोड़े की। ये देखो हरा मकोया मद्रासी जोड़ा भाई, एक नंबर की क्वालिटी में।